तो हेलो भाई लोग, कैसे हो? मैं हूँ पार्थ और आप लोग देख रहे पीछे गेमिंग। तो गैस आज हम करने वाले स्क्वाड गेम प्ले विथ क्रिमिनल बंडल। ओ भाई साहब गाइस, मतलब ये गेम तो पक्का बुया होगा। तो ठीक है भाई लोग, हमें गन बन मिल चुकी है। अगर हम फाइट ले रहे डायरेक्ट तो गैस हमें एम ए टू बी का शॉट पड़ गया है और हमें पीछे जाना होगा। गैस यहाँ पे मुझे 2 गोली वाली मिल गई और मतलब मेरे पास मेडिकिट भी है, तो मेडिकिट भी लगा लेते हैं गैस। ठीक है भाई लोग, तो गैस यहाँ पे हमारा बंदा नॉक हो गया गैस। नॉक। गैस उसका बदला तो हमें लेना पड़ेगा। और हमारे मतलब यहाँ पे जैक भाई भी नॉक हो जाते। और मतलब मैं अपने जान पे खेल के उनको बचाना चाहता हूँ। गैस देख रहे हो कोरोना का पावर। गैस ये बंदा सामने से रश करने आए। गैस ऐसे कभी भी रश नहीं करना चाहिए, आप मरोगे ही मरोगे। गैस ये तो नूबड़ा था, कोई बात नहीं। तो गैस मुझे पीछे से भी अब हमें बंदे मिले। देखो गैस ऊपर है। तो गैस जब वहाँ पे जाते हैं हमें किल मिल गए। ठीक है भाई लोग, यहाँ पे हमें M40 गैस मिल गई। M40 ओपी। ओपी इन द कमेंट बॉक्स गैस। ओपी इन द कमेंट बॉक्स गैस। अब देखना है, एक बंदा हम नॉक कर देंगे। गैस हमने नॉक कर दिया है, लेकिन गैस जो मतलब ग्लूवल के पीछे चला गया। क्या ही बोलो गैस। और ये दूसरा 33-33 के 2 शॉट पड़े, लेकिन कुछ ना हम उखाड़ नहीं पाए। गैस देखो गैस, बंदे भाग रहे, ये एम भी जा रहे लेकिन डैमेज नहीं आ रहे। कोई बात नहीं गैस, हम देख लेंगे उनको। तो गाइज वापस से गाइज एक नॉक। और ओ भाई साहब गाइज हेड शॉट। गाइज इमोट दिखाते हैं गाइज। तो भाई लोग यहाँ पे हमें एम ए टू भी मिल चुकी है, जो कि एक मतलब ओपी गन है। ओपी इन द चैट गाइज, एम ए टू भी। और यहाँ पे हमें जैक भाई ने ग्लूवल दिए। तो गाइज सामने से गाइज आप देखोगे तो एक बंदा जा रहा है। और गाइज हेड शॉट। ओ भाई साहब, मतलब कि रनिंग हेड शॉट विथ स्नाइपर। ओ भाई साहब गाइज, इसका मतलब हमें किल ले लेते हैं गाइज। मर चिमकांडी। चलो गाइज, हमको यहाँ पे किल मिल गया है हमारा। और अब हम बढ़ते हैं हमारे दूसरे किल की तरफ। तो गाइज ये हमें यहाँ पे ब्रिज की साइड पे जा रहा था। मैं भी इसको भी हेडशॉट मारने की ट्राई कर रहा था दूसरे वाले की तरह, लेकिन नहीं गाइज, ये बॉडी से ही मर गया। कोई बात नहीं। गाइज यहाँ पे टावर पे भी एक बंदा था, मैंने गाइज हेडशॉट का मतलब लिया था एम। और गाइज बॉडी शॉट आया और इसका फ़ायदा पूरा उठाया जैक भाई ने। तो गाइज यहाँ पे मतलब हक दिया था मैंने या फिर जैक भाई ने, पता नहीं किसने हक दिया था। ठीक है भाई लोग, हमें जैक भाई बचा लेंगे। जैक भाई आ जाओ। ओ भाई साहब क्या ही ग्लूवल लगाया। ये तो टट्टी है, ये तो टट्टी है। तो कोई नहीं भाई लोग, यहाँ पे हमारा गेम प्ले समाप्त होता है। अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब। और अपने दोस्तों के साथ कर लेना शेयर। नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर लें ताकि हम हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो हम जैक भाई का गेम प्ले देखते और ख़त्म गया। वो भाई साहब, भाई सबको लाइक देते और चलते यहाँ से।